जंगल गहरी नींद में था। सिर्फ पत्तों की सरसराहट और रात की सांसें सुनाई दे रही थीं। तभी अचानक एक छोटा सा हिरण का बच्चा नदी के किनारे फंस गया। पानी तेज था, रास्ता बंद हो चुका था। दूर झाड़ियों के पीछे एक शेर सब कुछ देख रहा था। सब सोचने लगे, अब क्या होगा? लेकिन शेर शिकार के लिए नहीं, रक्षा के लिए आगे बढ़ा। उसकी दहाड़ से खतरा भाग गया और हिरण का बच्चा बच गया। जंगल ने उस दिन सीखा, ताकत हमेशा तोड़ने के लिए नहीं होती, कभी कभी बचाने के लिए भी होती है।